हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सब। आज आपके लिए लेकर आऊं वोल्टास का 210 लीटर का रेफ्रिजरेटर। कुछ इस प्रकार का इतना बड़ा सा रेफ्रिजरेटर आएगा ये देखिए इसका ये पूरा एरिया है फ्रीजर का। ये कुछ इस प्रकार का इसका फ्रीजर आएगा। दो दो हमारे को इसमें आइस क्यूब ट्रे मिल जाएगी। ये इसका चिलर रहेगा। देन हमारे को इसमें 1 2 3 पार्ट मिल जाएंगे। और ये देखिए वेजिटेबल टब इसका, ये देखिए एक ट्रे भी दो दो मिल जाएगी इसमें आपको। और ये कुछ इस प्रकार का सेफ बॉक्स वगैरह दिया गया है। ये बोतल रखने का दिया गया है हमारे को। तो और कुछ इस प्रकार की शानदार सी प्रिंट भी मिल जाएगी। हैंडल भी मिल जाएगा आपको, ऊपर भी पकड़ने का नीचे भी पकड़ने का। 10 ईयर वारंटी ऑन कंप्रेसर मिल जाएगी। 1 ईयर वारंटी कंप्रेसिव मिल जाएगी। और रेट रहने वाला मात्र 16,500 रुपए। तो यह रेफ्रिजरेटर आपको ऑर्डर करना हो तो हमारे नीचे दिए कॉन्टेक्ट नंबर पर हमसे संपर्क करके आप यह रेफ्रिजरेटर ऑर्डर भी कर सकते हैं और आप हमारी शॉप पर आकर विजिट भी कर सकते हैं। ओके बाय दोस्तों।